हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। फ्रेंड्स, मेरा नाम है हसनैन अब्बास और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप टिकटॉक पर अपनी वीडियो को कैसे ओरिजिनल वीडियो बना सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको इसके बारे में नहीं पता तो यहाँ पर मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो नंबर 1 पर जो सबसे ऊपर वीडियो होगी वहाँ पर लिखा होगा ओरिजिनल वीडियो। जैसे कि फ्रेंड्स, आप सब जानते हैं कि टिकटॉक काफ़ी ट्रेंडिंग में चल रहा है। अभी तक हर कोई टिकटॉक यूज़ कर रहा है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स, अगर आप कोई भी टिकटॉक यूज़ कर रहे हैं और कोई भी वीडियो आपको उसका ऑडियो अच्छा लगता है और आप उस पर वीडियो बनाना चाहते हैं, तो जैसे ही आप वहाँ पर गोल सर्कल पर क्लिक करते हैं तो सबसे पहले जो वीडियो होती है, सबसे ऊपर वीडियो होती है, उसके ऊपर लिखा होता है ओरिजिनल वीडियो। तो वहाँ पर आप अपनी वीडियो को कैसे ला सकते हैं, आपकी वीडियो के ऊपर ओरिजिनल लिखा हुआ कैसे आ जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप ला सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा लाइक नहीं है, आपके ज़्यादा फॉलोवर नहीं हैं, तब भी आप अपनी वीडियो को ओरिजिनल वीडियो बना सकते हैं। आपकी वीडियो के ऊपर ओरिजिनल लिखा होगा और सबसे ऊपर आपकी वीडियो होगी। तो आप कैसे ला सकते हैं? ऐसे में आपके व्यूज़ भी अच्छे खासे आपके व्यूज़ भी आएंगे, लाइक भी आएंगे। तो फ्रेंड्स, आप कैसे ला सकते हैं? तो इसके लिए आप बहुत ही आसान तरीका है, मैं आपको बताऊंगा। तो आपने इस वीडियो को कंप्लीट देखना है, आपने इस वीडियो के साथ जुड़े रहना है। और इसके अलावा फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बता दूं कि मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि फ़ेसबुक की स्टोरी में 20 सेकंड से ऊपर कोई भी वीडियो को कैसे अपलोड करें। तो फ्रेंड्स, उसमें मैंने जो बताया था मैसेंजर, जिसमें आप 20 सेकंड से ऊपर जितनी मर्ज़ी लंबी वीडियो हो तो अपलोड कर सकते थे। लेकिन फ्रेंड्स, वो 2-3 मंथ के बाद मैसेंजर ब्लॉक हो चुका है, उसमें लर्न मोड का प्रॉब्लम आ रही है। इसके अलावा वहाँ पर पहले नोट नाउ का ऑप्शन आता था तो वो चल जाता था, अब अपडेट किए बगैर आप उसे नहीं चला सकते। तो मैंने वहाँ पर लिंक को चेंज कर दिया। अब आप 1 मिनट तक वीडियो को अपलोड कर सकते हैं फेसबुक की स्टोरी में। तो काफ़ी फ्रेंड्स कमेंट कर रहे थे कि हम जो आप वीडियो में बता रहे हैं, नीचे आपने और लिंक दिया हुआ है तो वो वर्क नहीं कर रहा है, इसलिए मैंने लिंक को चेंज कर दिया है। तो आप कोई भी, मैं आपको बता दूँ, कोई भी वीडियो जो मैं आपको बताऊँ तो आप लिंक से ही डाउनलोड किया करें जो मैंने आपको बताता हूँ। क्योंकि फ्रेंड, जब भी कोई भी मैं जो भी आपको बताता हूँ वो मैंने खुद एप्लीकेशन डाउनलोड कर रखे हैं। जैसे ही कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मैं वहाँ पर लिंक चेंज कर देता हूँ, तो आप लिंक से ही जाकर डाउनलोड किया करें। तो आपने इस वीडियो को कंप्लीट देखना है। और अगर आप वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, इस वीडियो के ऊपर आई के बटन पर भी लिंक दे दूंगा इस वीडियो का, अगर आप भी 20 सेकंड से ऊपर वीडियो को अपलोड करना चाहते हैं। तो फ्रेंड, चलते हैं अपने टॉपिक की ओर। तो बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसके लिए आपने सबसे पहले टिकटॉक को ओपन करना है। टिकटॉक को ओपन करने के बाद यहाँ पर फ्रेंड्स, मिसाल के तौर पर आप इस तरीके से टिकटॉक यूज़ करें और आप इस पर वीडियो बनाना चाहते हैं, आपको इसका ऑडियो चाहिए। तो यहाँ से फ्रेंड्स, यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ ओरिजिनल वीडियो कैसे होती है। यहाँ पर जैसे ही आप गोल सा सर्कल शो होगा यहाँ पर आपको, तो आपने इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ऊपर लिखा है ओरिजिनल सॉन्ग। इसके नीचे फ्रेंड्स जो रीजनल लिखा हुआ है, यहाँ पर नंबर 1 पर जो वीडियो है यहाँ पर लिखा है ओरिजिनल। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वीडियो है ये और है, यहाँ पर ये किसी और ने बनाई है। और नीचे आपको गोल से सर्कल पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वो वीडियो है जो ओरिजिनल है, जो सबसे पहले बनाई है। यहाँ पर 2 मिलियन इसके लाइक आए हैं इस वीडियो पर। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये है ओरिजिनल वीडियो, इसके ऊपर लिखा भी हुआ है ओरिजिनल वीडियो। तो ये इसके बाद में जो वीडियो बनाई है, यहाँ पर नीचे आपको सब यहाँ पर वीडियो मिल जाएंगी। तो ये सभी इसी ऑडियो पर बनी है वीडियो, इसी वीडियो के नीचे सभी वो वीडियो शो हो रही हैं। तो इसके बाद फ्रेंड्स, अब मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पर आप किस तरीके से यहाँ पर अपनी वीडियो को ला सकते हैं, अपनी ओरिजिनल वीडियो बना सकते हैं। अब मैं आपको ओरिजिनल वीडियो बनाकर दिखा देता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर नंबर 1 पर टॉप पर आप अपनी वीडियो को ला सकते हैं ओरिजिनल वीडियो, यहाँ पर लिखा भी होगा ओरिजिनल वीडियो। तो यहाँ से फ्रेंड्स आपने करना क्या है, सबसे पहले इसका ऑडियो जो आपको चाहिए। तो इसके लिए सबसे पहले ओरिजिनल वीडियो बनाने के लिए आपने यहाँ पर आपने सबसे पहले इसे सेव करना है। सेव करने के लिए आपने
इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपने इसे सेव कर लेना है। जैसे ही फ्रेंड्स आपने इसे सेव होने देना है। सेव होने के बाद मैं आपको बताता हूँ आपने करना क्या है। इसके बाद फ्रेंड्स आपने करना क्या है, इसके बाद आपने यहाँ पर बैक जाना है और यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। एप्लीकेशन यहाँ से आपको प्ले स्टोर से भी मिल जाएगी। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, तो आप वहाँ से भी इसे डाउनलोड कर सकते हैं। MP3 जैसे ही आप MP3 वीडियो कन्वर्टर लिखेंगे तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको नंबर 1 पर ये एप्लीकेशन मिल जाएगी, जो मैंने पहले से ही डाउनलोड करा रखी है। तो आपने इसे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपने इसे ओपन करना है फ्रेंड्स। सबसे ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको इस तरीके से ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ से फ्रेंड्स आपने सिलेक्ट के बटन पर क्लिक करना है। सिलेक्ट के बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर वो वीडियो आ जाएगी जो हमने सेव किया। तो यहाँ से फ्रेंड्स आपने उस वीडियो को सिलेक्ट कर लेना है जिसका ऑडियो आपको चाहिए। आपने इस वीडियो को ऑडियो में कन्वर्ट कर लेना है। तो आपने इसके बाद सिलेक्ट करने के बाद आप यहाँ पर कॉपी लिखा है तो आपने इस पर क्लिक करना है, इसे MP3 कर देना है। और इसके बाद फ्रेंड्स आपने इसकी क्वालिटी को बढ़ा देना है। आपने नंबर 1 पर रख लेना है, 245 KB पर आपने इसे रख लेना है, 60 KB पर होगी। तो इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ से आप इसकी जो चेंज भी कर सकते हैं। यहाँ से आप इसका जो फाइल नेम है यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं, ABCD चलिए ये लिख लेते हैं। इसके बाद आपने इसे ओके कर देना है। ओके करने के बाद आपने कन्वर्ट के बटन पर क्लिक कर देना है और ये वीडियो ऑडियो में कन्वर्ट हो जाएगी। तो यहाँ से फ्रेंड्स आप यहाँ से प्ले भी कर सकते हैं, सुन सकते हैं। यहाँ पर वो वीडियो ऑडियो में कन्वर्ट हो चुकी है। तो इसके बाद फ्रेंड्स आपने करना क्या है, इसके बाद आपने दोबारा से टिकटॉक में जाना है। टिकटॉक में जाने के बाद फ्रेंड्स आपने यहाँ पर आपको प्लस का ऑप्शन मिल जाएगा। तो प्लस के बटन पर आपने क्लिक करना है। प्लस के बटन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आपने यहाँ से उस ऑडियो को सिलेक्ट करना है। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ से आपको ऐड साउंड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स आपने इस ऐड साउंड पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको ऊपर ऑप्शन मिल जाएगा माई साउंड का, तो आपने इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी जो आपकी फ़ाइल में हैं, जो आपकी ऑडियो होंगे आपके SD कार्ड में, तो वो यहाँ पर आ जाएंगे। तो यहाँ से फ्रेंड्स आपने वो ऑडियो सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप देख लें जो हमने नेम दिया था वो यहाँ पर शो हो रहा है ABCD। तो यहाँ से फ्रेंड्स आपने इस पर सबसे पहले क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ से रेड कलर के ऑप्शन पर इसे टिक कर देना है और ये ऑडियो आपको आपकी जो टिकटॉक है वहाँ पर ऐड हो जाएगी। आपने रेड के बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद ये ऑडियो आपके जो अब आपने जिस तरीके से भी वीडियो बनानी है बना सकते हैं। वीडियो यहाँ से चलिए मैं यहाँ पर अब एक फ़ोटो लगा लेता हूँ। तो यहाँ से इफेक्ट के ऑप्शन में एक टेम्पलेट पड़ा हुआ है, तो मैं यहाँ से आपको दिखा देता हूँ। यहाँ से मैंने एक वीडियो को मैंने अपनी एक फ़ोटो को लगा लेता हूँ यहाँ से। तो फ्रेंड्स मैंने ये फ़ोटो सिलेक्ट कर ली है। ये इफेक्ट है, इसमें आप फ़ोटो को ऐड कर सकते हैं। तो मैंने ये फ़ोटो ऐड कर ली है। मैंने फ़ोटो को सिलेक्ट किया, आपने वीडियो को बनाना है जिस तरीके से बनाना है। तो यहाँ से मैं भी वीडियो को बना लेता हूँ। तो आपने फ्रेंड्स इस तरीके से वीडियो को बनाना है। ज़रूरी नहीं है कि फ्रेंड्स आप फ़ोटो पर ही बनाएं, आप अपनी खुद की वीडियो को बना सकते हैं। तो मैंने आपको दिखाने के लिए इस तरीके से फ़ोटो पर वीडियो बनाई है। बनाने के बाद फ्रेंड्स आपने इस वीडियो को बनाने के बाद मान लीजिए आपकी ये वीडियो तैयार हो चुकी है, आपने जिस तरीके से भी बनानी है। बनाने के बाद आपने नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर फ्रेंड्स आपने यहाँ पर जैसे ही आप पब्लिक यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। पब्लिक है तो मैं प्राइवेट इसे रखना चाहता हूँ। मैंने पहले ही वीडियो बना रखी है इसी फ़ोटो पर, तो इसलिए आपको दिखाने के लिए यहाँ पर मैं पोस्ट कर लेता हूँ एक। तो फ्रेंड्स हमारी जो वीडियो है वो अपलोड हो चुकी है। तो यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ जो हमने वीडियो बनाई है वो ओरिजिनल बन चुकी है या फिर नहीं। तो यहाँ पर मी में चलते हैं और ये मैंने वो वीडियो है जो मैंने पोस्ट किया। तो यहाँ पर अभी मैंने प्राइवेट रखा है इसे। तो यहाँ पर आपको गोल सा सर्कल शो होगा। तो जैसे ही फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करेंगे
यहाँ पर अभी तक ये ओपन नहीं हो रहा। तो फ्रेंड्स इसके लिए हमें सबसे पहले टिकटॉक को हमें इसे दोबारा क्लियर करके ओपन करना होगा। तो यहाँ से फ्रेंड्स हमने इस टिकटॉक को ओपन किया। दोबारा से टिकटॉक को ओपन करने के बाद मी में चलते हैं और यहाँ पर जो हमने वीडियो है उसे प्राइवेट किया था। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो वीडियो हमने बनाई है वो ओरिजिनल वीडियो बन चुकी है। और अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी होगी किसी को, या फिर आपकी जो आपने ऑडियो है वो किसी को भी अच्छा लगेगा, तो इसी ऑडियो पर लोग भी वीडियो बनाएंगे और आपकी यह वीडियो सबसे ऊपर होगी, नीचे वो सभी वीडियो शो होगी। तो आपकी इस तरीके से ये वीडियो ओरिजिनल है, ये ऊपर ही रहेगी। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप अपनी वीडियो को ओरिजिनल वीडियो बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें। डिसलाइक भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और अगर आप चैनल पर नहीं हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर भी प्रेस कर दें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।